आप सब? बढ़िया। तो आज मैं आपसे बात करूंगी कॉकटेल नामक पक्षी के बारे में। इस पक्षी को छोटा तोता कहा जाता है। इसे पालतू पक्षी के तौर पे पूरी दुनिया पालती है, लेकिन ये मिलता सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में है। ये दिखने में धूसर रंग का छोटा तोता होता है, जिसके सर पे पीले रंग की शिखा होती है। इस पक्षी की शिखा इसके भावुक होने के बारे में भी बताती है। ये पक्षी सीटी बजाने में माहिर होते हैं। ये तरह तरह के बीज, फल, सब्जी खाते हैं। कॉकटेल को बड़े पिंजरे में रखा जाता है क्योंकि इन्हें उड़ना बहुत पसंद होता है। इन्हें अंधेरे से बहुत डर लगता है, इसलिए इनके पिंजरे में एक बल्ब भी होता है। ये 16 से 25 साल तक जीते हैं। ये छोटा तोता बहुत ही सामाजिक पक्षी है। तो आइए आज की कविता शुरू करते हैं। नानी माँ ने तोता पाला, करता दिन भर गड़बड़ झाला। नानी माँ ने तोता पाला, करता दिन भर गड़बड़ झाला। पिंजरे में ही दौड़ लगाता, मिट्ठू मिट्ठू कहकर गाता। पिंजरे में ही दौड़ लगाता, मिट्ठू मिट्ठू कहकर गाता। जाने कब करता आराम, नाम बताता मिट्ठू राम। जाने कब करता आराम, नाम बताता मिट्ठू राम। चलिए दोबारा गाते हैं। नानी माँ ने तोता पाला, करता दिन भर गड़बड़ झाला। नानी माँ ने तोता पाला, करता दिन भर गड़बड़ झाला। पिंजरे में ही दौड़ लगाता, मिट्ठू मिट्ठू कहकर गाता। पिंजरे में ही दौड़ लगाता, मिट्ठू मिट्ठू कहकर गाता। जाने कब करता आराम, नाम बताता मिट्ठू राम। जाने कब करता आराम, नाम बताता मिट्ठू राम। अगर कविता बढ़िया लगी तो इसे लाइक कर दीजिए, साथ ही दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बाय।